बातें जो दिल की है दिल में रहना थी। Efforts you make, angles to learn it, chances you take.
one, a gem. With this, I would like to invite Dinakshi Mehra from BSc Nursing 4th year to share her thoughts on this auspicious day. My batchmates and my lovely juniors, as we all know, today we are here to celebrate Teacher's Day. So I don't want to bore you all, and I want to tell you what the importance of teacher is, but not in a normal way that I have prepared something, but guessing. In this afternoon, we were all sitting over there, so we were here discussing that when we were children, we would take pens for teachers, take chocolate for teachers, so the teacher's dada favorite was his favorite, buddy, chocolate. So they got the chocolate, he had chocolate. So we were like, aap hame kya ho gaya, aap hame itne excited kyun nahi rahe, kya keh rahe ho, itne excited. Obviously hum pehle excited tha, utna zyada nahi jitna hum bachpan mein the. Kyun aisa hua hai? Humne isliye aisa hua hai kyunki jab hum chote the to hum bilkul hame kuch bhi nahi pata tha is sansar ke bare mein, jo hamare teachers the wo hamare maa baap the, aur jo hamare primary teachers hote hain wahi hame zyada pata hota hai unke bare mein. So what we know is that the primary teachers are more close to us and they mold us into a person which we are right now. So what happened is over the period of time we have come to a place, we have come to an age where we feel like we know everything. So what is this? This is our ego. But where ego is, there is knowledge that is lost. If we think that a small child can teach us something, then this is a very big mistake. We can learn a lot from small children. I will tell you an example. मेरे साथ ऐसा हुआ था. There was a woman in my neighbourhood. मुझे पता नहीं था वो recent है, सिर्फ shift हुई थी हमारे वहाँ. तो what was the thing कि उन्होंने मेरी मम्मा से बोला कि I want somebody to teach me English. दिल की जो बातें हैं, बातें जो दिल की हैं. दिल में रहना थी यार. दिल तो ना खोलूँ मैं, खोलूँ ना लब तो पर. आँखों से सब कह दिया. Yeah.
वाला हूँ और सर्वप्रथम मैं हमारे सभी शिक्षकों को उनकी मेहनत, उनके निष्ठा एवं उनकी दृढ़ता के लिए शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। Thank you.
से लोग तो इतिहास बताया करते हैं, दिया नहीं जो अपने पद से लाख मुसीबत आने पर मिली सफलता जरूर है उसको जीने और मर जाने पर। The rule is all have to participate, no one will deny. So the first, the game has three rounds. In round one, we will be having all the teachers as participants, and out of them, five will be selected for second round, and after second round, two will be selected for final round, and then will be the winner. Best performance of them. Okay, get ready. 3, 2, 1.
Thank you.
साइंटिस्ट एक्सटर्नल माइक्रोबायोलॉजी फैकल्टी। को भी मैम आज शिक्षक दिवस के अवसर पर मुझे यहाँ पे आपके सामने दो शब्द बोलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। आज संपूर्ण भारत में शिक्षक दिवस बड़े ही उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। ये आप जानते हैं इस समय हमारी युवा पीढ़ी बहुत आगे बढ़ रही है और उसको सपोर्ट करने के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर पूरी तरह से, हमारा प्रेसिडेंट पूरी तरह से प्रमोट कर रहा है। हर क्षेत्र में हमारा युवा आगे बढ़ रहा है और यही एक बुनियाद है जहाँ से आगे बढ़ने का रास्ता मिलता है। ठीक मैम, विवेका मैम, गीता मैम, उमेश सर, नीता मैम, रेणु मैम, रेशमा मैम, उपस्थित यहाँ पे सभी ऑफिस स्टाफ मैम, मेरे बहुत प्रिय छात्र मैम, छात्रा, आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आज शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में जैसे भी रेखा मैम ने याद किया अपने गुरुजनों को कि हम आपके सम्मुख में अभी यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, तो मेरे वो गुरुजनों का ही आशीर्वाद है कि मैं आपके सम्मुख यहाँ पे खड़े होकर दो सब बोल पा रहा हूँ। मुझे हमारे गुरुओं ने इस काबिल बनाया, जैसे हम चढ़ते हैं ना वो ऊपर सीढ़ी है ऊपर, आपको पाया ना LT1 में, सॉरी LT3 में, तो नीचे सीढ़ी से जब पहला कदम रखते हैं आप तो पहला कदम वो राह दिखाने वाला आपका गुरु ही होता। अभी आप ऊपर सीढ़ी में जाके LT3 में बैठ रहे हैं, तो इस शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में मैं यही अपने गुरुओं का ध्यान करते हुए ये बोलना चाहूँगा कि जहाँ भी आज हम बैठे हैं अपने गुरुओं की वजह से ही हैं। और आप लोगों से भी एक एडवाइस देना चाहूँगा, आप में से बहुत सारे लोगों को लगता होगा कि काफी लोग डांटते हैं, है ना, काफी लोग डांटते हैं, उस समय बहुत बुरा लगता है, हमें ही बहुत लगता जब हम डांटते थे, लेकिन जब 3-4 साल बाद वो चीजें रियलाइज हुई कि नहीं ये हमारे भले के लिए डांटता था, तो उस समय ना बड़ी याद आती है टीचरों के, उस समय आपको बड़े अच्छे लगते हैं। बस यही एडवाइस है, इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी लोगों को शिक्षक दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वेरी थैंकफुल कि आप लोग सब आए और आपने अपना समय दिया हमें और हमारे PhD फीचर है ताकि हम आपको ये दे सके प्रोग्राम। नाउ अब मैं चाहती हूँ कि टीचर्स के पास एक ही दिन होता है यूजुअली, दैट इज टीचर्स डे, जिस दिन वो एंजॉय कर सके, तो अब हम सारे टीचर्स को बुलाना चाहेंगे सो दैट दे कैन हैव अ स्मॉल डांस। Yeah.
Shut up!